हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी YouTube वीडियो में जो अपना वीडियो एडिट करते हैं, जो अपना वीडियो बनाते हैं, आप उसमें क्लिक की आवाज़ कैसे ऐड कर सकते हैं, क्लिक की आवाज़ कैसे उसमें सेट करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप मेरी वीडियो देखते होंगे तो वहां पर कोई भी अगर फॉन्ट आता है, अगर मेरी वीडियो में कोई फॉन्ट आता है या फिर कोई टेक्स्ट आता है तो आपको वहां पर क्लिक की आवाज़ आती है, ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई टाइप कर रहा है। तो आप उस क्लिक की आवाज़ अपनी वीडियो में कैसे ऐड कर पाएंगे, उसका जो वॉइस है उसे आप कैसे डाउनलोड करेंगे, उसका लिंक आपको कहाँ मिलेगा, आप उसे कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, कैसे अपने वीडियो में यूज कर पाएंगे और अपनी वीडियो में कैसे ऐड कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ, अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, उसके बारे में आपको A to Z जानकारी देने वाला हूँ। पूरा शुरू से लेकर आखिर तक मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, इसलिए आप इस वीडियो में पूरे शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिए, पूरे ध्यान से वॉच कीजिएगा, एक भी नहीं स्किप मत करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो हेलो दोस्तों, मैं विनय आपका स्वागत करता हूं विनय पार टेक्निकल में। सो अगर आप भी एक यूट्यूबर हैं या फिर किसी प्लेटफॉर्म पर आप एक वीडियो क्रिएटर हैं तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि मैं इस चैनल पर यूट्यूब वीडियो से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स आपको वीडियो के माध्यम से टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराता रहता हूँ। तो चलिए आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अच्छे से बताने के लिए, अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर और मैं आपको वहाँ से अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। तो चलिए चलते हैं मोबाइल फोन पर। आपको सिंपल सा अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो काइनमास्टर है उसे मैं ओपन कर ले रहा हूँ। इसे करने के बाद यहाँ पर अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। आपको आपकी जिस भी वीडियो को आप एडिट करना चाहते हैं उसे आप यहाँ से ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं अपनी उस वीडियो को ले लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी इस वीडियो को ले लिया है। इसे लेने के बाद देखिए आपको क्लिक के बाद इसमें ऐड करने के लिए देखिए आपको क्या करना है। तो सबसे पहले मैं इसे स्टार्टिंग से अपनी वीडियो को स्टार्टिंग से देखता हूँ कि मुझे अपनी वॉइस को कहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं इस वीडियो को जैसे ही ओपन करता हूँ तो यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए कि मुझे यहाँ पर मेरी वीडियो को ऐड करना है, मेरी वॉइस को यहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं अपना टाइटल यहाँ पर लगा दिया हूँ, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से मेरा टाइटल है। अब मुझे इस टाइटल पर क्लिक की आवाज़ को ऐड करना है। तो उसके लिए आपको देखिए क्या करना है, आपको इस वीडियो के नीचे मैं वो वॉइस दे दूंगा, आप उससे क्लिक करके उस वॉइस को डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के नीचे उसका लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले उस वॉइस को ले लेता हूँ। यहाँ पर ऑडियो पर आएंगे तो यहाँ पर मैं उस ऑडियो को ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपनी उस ऑडियो को ले लिया है। यहाँ से इसे अच्छे से सिलेक्ट कर देंगे। जहाँ से मेरा देखिए ये जो मेरा वॉइस है यहाँ से स्टार्ट हुआ, तो यहाँ पर मैं इसे ले लेता हूँ और इसके आगे का पार्ट यहाँ से मैं इसे कट कर देता हूँ। यहाँ से इसे मैं कट कर दूंगा। इसे कट करने के बाद और यहाँ पर जहाँ पर मेरी जो टाइटल है वहाँ पर मेरा जो एंड हो रहा है, जहाँ पर मेरा टाइटल खत्म हो रहा है, उसके पीछे का भी जो वॉइस है उसे भी मैं यहाँ से कट कर दूंगा। उसे यहाँ पर देखिए इस तरह से यहाँ से इसे कट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पर ऐसे करने के बाद अब मैं स्टार्टिंग से अपना वीडियो स्टार्ट करता हूँ और मैं देखता हूँ कि मेरा वॉइस किस तरह से लगा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेरा वॉइस है देखिए कुछ इस तरह से लगा हुआ है, जो कि बहुत ही बढ़िया लग रहा है देखने में। जो कि यहाँ पर मैं दोबारा देख लेता हूँ। यहाँ पर देखिए जो मेरा वॉइस है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से लग चुका है। तो आप कुछ इस तरह से अपने वीडियो में क्लिक की आवाज़ को ऐड कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं। आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो समझ में आ गई होगी, आपको सीख गए होंगे, जान गए होंगे कि आप अपनी वीडियो में क्लिक की आवाज़ कैसे लगा पाएंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, अगर आपको इस वीडियो का कुछ पार्ट समझ में ना आया हो तो फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मुझे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दे दूंगा और मैं आपको वहाँ पर आपका जो भी डाउट रहेगा वो मैं क्लियर कर दूंगा। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो फिर आप मुझे अबाउट सेशन जाकर के मुझे वहां से फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।